भक्ति रस से मैं ग्रामीण परिवेश में प्रवेश लूँगा। नीलोत्पल मृणाल की यह ग्रामीण परिवेश की बहुत ही अच्छी कविता है, जिसमें हमारे संस्कारों को दिखाया गया है कि हम अपने संस्कारों को न भूलें, हमारी जो पुरानी धारणाएं हैं, जो हमारी धरोहर है, उसे न भूलें। तो वो शुरुआत ऐसे करते हैं कि थोड़ा सा नदी का पानी, मुट्ठी भर रेत रख लो, कि थोड़ा सा नदी का पानी, मुट्ठी भर रेत रख लो। धान गेहूँ सरसों वाले हरे पीले खेत रख लो। रख लो एक बैल भैया, रख लो एक बैल भैया, हल से बांध के। रख लो एक बैल भैया, हल से बांध के। धुरे पे गाय खड़ी हो, चारा खाए सान के। अरे पूछेगा जो कोई, पूछेगा जो कोई, तो उसको बताएंगे। आने वाली पीढ़ियों को चल के दिखाएंगे कि दुनिया ऐसी हुआ करती थी, कि दुनिया ऐसी हुआ करती थी। और क्या क्या बचाना है, क्योंकि हमारी भावी पीढ़ी जो आने वाली है वो सब खर्च करने वाली है, कुछ बचाने वाली नहीं है। तो बचाना तो हमें ही पड़ेगा। स्कूल के पीछे वाला अमरूद का पेड़ रख लो। पोखर के पीड़ खड़ा जो खट्टे मीठे बेर रख लो। एक दो बगिया रख लो, बगिया में फूल रे। एक दो बगिया रख लो, बगिया में फूल रे। तितली और भौरे जहाँ खेले मिल जुल रे। और क्या क्या बचाना है, हमारे पूर्वजों, दादी नानी दादा नाना, सबके जो किस्से हैं, जो उनके परिवेश हैं, उनको जिंदा रखना है। दादी नानी के किस्से, बाबा की डांट रखना। आंगन में लगने वाली बुढ़िया की खाट रखना। रख लेना ताखे पर आधी बीड़ी की निशानी रे। रख लेना ताखे पर आधी बीड़ी की निशानी रे। जिसे पी के नानी सुनाती परियों की कहानी रे। और क्या क्या जिंदा रखना है, सोफे तुम लाख लगा लो, बाबा की चौकी रखना। उस पर एक पतला बिछौना, लोटा और पानी रखना। रखना वहीं एक लालटेन, लालटेन में तेल रे। रखना वहीं एक लालटेन, लालटेन में तेल रे। जहाँ करे रात चांदनी, रोशनी से मेल रे। और गांव का परिवेश बिना मेले के परिपूर्ण नहीं होता है। तो मेले का परिवेश का वर्णन है। गांव में एक मेला रखना, सर्कस और खेला रखना। गांव में एक मेला रखना, सर्कस और खेला रखना। चाट और पकौड़ी वाले एक दो तो ठेला रखना। याद रखना झाल मुढ़ी का मरचा तूफानी रे। गुपचुप में पीने वाला इमली का पानी रे। और हमारे पर्व त्योहारों को भी नहीं भूलना है। होली के रंग बचा लो,
दिवाली के दीप रे, भोर की अजाने रखना छठ वाले गीत रे। भूल नहीं जाना अपने लोक संस्कार को, और भूल नहीं जाना अपने लोक संस्कार को। पुरखों से मिले हुए सब तीज त्योहार को। अरे पूछेगा जो कोई तो उसको बताएंगे, आने वाली पीढ़ियों को चल के दिखाएंगे कि दुनिया ऐसी हुआ करती। थोड़े से झगड़े रखना, थोड़ा हंसना थोड़ा रोना। थोड़े से झगड़े रखना, अपनी समझ बढ़ाना, लेकिन पागलपन पकड़े रखना। अपनी समझ बढ़ाना, लेकिन पागलपन पकड़े रखना। दो आधे लोगों से ही तो ऐसी यारी बनती है। दो आधे लोगों से ही तो ऐसी यारी बनती है। बाकी पूरेपन से केवल दुनियादारी बनती है। थोड़ा हंसना थोड़ा रोना, थोड़े से झगड़े रखना। मिलते मिलते दिल मिलना, दिल मिलते ही मिल जाना। देखो रास बहुत आएगा, दो फूलों का खिल जाना। खिलने की सूरत में ही तो सूरत प्यारी बनती है। बाकी पूरेपन से केवल दुनियादारी बनती है। किसी रूप के मंदिर में इन दो आँखों का बस जाना। चलो किसी ने तो रहने का सही ठिकाना पहचाना। इस घर में ही मन वालों की उम्र गुजारी बनती है। बाकी पूरेपन से केवल दुनियादारी बनती है। यह अवसाद नहीं है प्यारे, उसकी याद का पानी है। जिसके साथ तुम्हें अपनी पूरी उम्र बितानी है। इस पानी का मोल चुकाओ, जिम्मेदारी बनती है। बाकी पूरेपन से केवल दुनियादारी बनती है। अपने मन को अपनी ही बातों से ना बहलाओ तुम। जिसका साथ भला लगता है उसका साथ निभाओ तुम। बेचारे लगने से ही किस्मत बेचारी बनती है। बाकी पूरेपन से केवल दुनियादारी बनती है। थोड़ा हंसना थोड़ा रोना, थोड़े से झगड़े रखना। अपनी समझ बढ़ाना, लेकिन पागलपन पकड़े रखना। थैंक यू। हाथ एक शस्त्र हो न हाथ एक अस्त्र हो, न एक हाथ शस्त्र हो, न अन्न नीर वस्त्र हो। हटो नहीं डरो नहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो। रहे समक्ष हिमशिखर, तुम्हारा प्रण उठे निखर। रहे समक्ष हिमशिखर, तुम्हारा प्रण उठे निखर। भले ही जाए जन बिखर, रुको नहीं झुको नहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो।
रुको नहीं झुको नहीं, बढ़े चलो, घटागिरी अटूट हो, अधर में कालकूट हो, घटागिरी अटूट हो, अधर में कालकूट हो, वही सुधा का खूंट हो, जिए चलो मरे चलो, बढ़े चलो, जिए चलो मरे चलो, बढ़े चलो, गगन उगलता आग हो, छिड़ा मरण का राग हो, गगन उगलता आग हो, छिड़ा मरण का राग हो, लहू का अपने फाग हो, अडो वही गडो वही, बढ़े चलो, चलो नई मिसाल हो, चलो नहीं मशाल हो, चलो नई मसाल हो, चलो नहीं मशाल हो, झुको नहीं रुको नहीं, बढ़े चलो, अशेष रक्त तोल दो, स्वतंत्रता का मोल दो, कड़ी युगों की खोल दो, डरो नहीं मरो नहीं, बढ़े चलो, न एक हाथ शस्त्र हो, न हाथ एक अस्त्र हो, न अन्न नीर वस्त्र हो, हटो नहीं डरो नहीं, बढ़े चलो, हटो नहीं डरो नहीं, बढ़े चलो। डॉक्टर दिग्विजय सिंह के सम्मानित मंच को नमनों और निर्णायक दल को मेरा नमस्कार। मेरा इस कविता का शीर्षक है हिंदुस्तान बना मत देना लाशों पर इंसानों की, जिसकी शुरुआत ल से होता है। लहू बहाकर हिंदुस्तान बना मत देना लाशों पर इंसानों की, लहू बहाकर हिंदुस्तान बना मत देना लाशों पर इंसानों की, और कथा कलंकित हो जाएगी पुरखों की बलिदानों की। हिंदुस्तान बना मत देना लाशों पर इंसानों की, और कथा कलंकित हो जाएगी पुरखों की बलिदानों की। राष्ट्रहित का मंदिर जिस दिन टूट गया नादानी में, राष्ट्रहित का मंदिर जिस दिन टूट गया नादानी में, और सिर्फ सिसकियां ही पाएंगे हम संतों के बानी में, और सिर्फ सिसकियां ही पाएंगे हम संतों के बानी में। भगत सिंह के आंचल को मत बांटो बेताबी में, भगत सिंह के आंचल को मत बांटो बेताबी में, और भारत माता के टुकड़े तड़प उठेंगे रावी में, और गीत नहीं गाए जाएंगे, और गीत नहीं गाए जाएंगे। कौन बांसुरी फूकेगा? गीत नहीं गाए जाएंगे, कौन बांसुरी फूकेगा? और निकलेगी ये देश समूचा खामोशी शमशानों की, और निकलेगी ये देश समूचा खामोशी शमशानों की, और कथा कलंकित हो जाएगी पुरखों की बलिदानों की। और सिसक सिसक कर बाग ये जालियावाला पूछेगा हमसे, और सिसक सिसक कर बाग ये जालियावाला पूछेगा हमसे, 1.25 लाख से 1 लाख लड़ाने वाला पूछेगा हमसे, क्यों वीरों के कुर्बानी का चमन बांटने निकले हो? क्यों वीरों का कुर्बानी का चमन बांटने निकले हो? और किस हक से तुम उधम सिंह का वतन बांटने निकले हो? और हम चराग थे, और हम चराग थे, क्या कहे, हम चराग थे किसके? बापू सुभाष और शेखर के आत्मा के। हम चराग थे बापू सुभाष और शेखर के आत्मा के, और क्यों उतारने लगे आरती अंधेरों तूफानों की, क्यों उतारने लगे आरती अंधेरों तूफानों की, कथा कलंकित हो जाएगी पुरखों की बलिदानों की। हिंदुस्तान बना मत देना लाशों पर इंसानों की, क्योंकि हमने अपने जान के दुश्मन को भी अपनी जान कहते हैं, हमने अपने जान के दुश्मन को भी अपनी जान कहते हैं। मोहब्बत के इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं, मोहब्बत के इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। ये जो दीवार के सुराख है, ये जो दीवार के सुराख है, साजिश का हिस्सा है। ये जो दीवार के सुराख है, ये साजिश का हिस्सा है। मगर
हम इसको अपने घर का रोशनदान कहते हैं, मगर हम इसको अपने घर का रोशनदान कहते हैं। जो दुनिया को सुनाई दे, जो दुनिया को सुनाई दे उसे कहते हैं खामोशी। जो दुनिया को सुनाई दे उसे कहते हैं खामोशी। जो आंखों को दिखाई दे उसे तूफान कहते हैं। जो आंखों को दिखाई दे उसे तूफान कहते हैं। सुने हो कि सिर्फ खंजर ही नहीं, सुने हो कि सिर्फ खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। सुने हो सिर्फ खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। ऐ खुदा, दुश्मन भी मुझे खानदानी चाहिए। मैंने अपने आंखों से लहू छलका दिया, मैंने अपने आंखों से लहू छलका दिया। एक समुंदर कह रहा मुझको पानी चाहिए। जो तौर है, तौर यानी तरीका, तो तरीके को हम तौर कह रहे हैं। जो तौर है दुनिया का, जो तौर है दुनिया का, उसी तौर से बोलो। जो तौर है दुनिया का उसी तौर से बोलो। बहरों का इलाका है, जरा जोर से बोलो। धन्यवाद। हमारा शब्द आया है और ल से मैं शब्दों की शुरुआत करने जा रहा हूँ। कविताएं छंद के रूप में हैं, तो भूल चूक हो तो हमें माफ़ कीजिएगा। कविताएं इस प्रकार है। लोचनों को मीच मीच, नैन को खींच खींच, मोटी कजरारी कारी धारी करे मोहिनी। मुस्काए मंद मंद, मन में ही मीत संग, मीठी मीठी मौन मनोहार करे मोहिनी। देख हाल चाल ढाल, आईनो करे कमाल। देखो हाल चाल ढाल, आईनो करे कमाल। जान कौन बात पे विचार करे मोहिनी। विश्रानी शुद्ध बुद्ध खोई खरी, ऐसने की करके श्रृंगार बार बार करे मोहिनी। देख के हाल चाल ढाल, आईनो करे कमाल। जान कौन बात पे विचार करे मोहिनी। उंगली लपेट लटी करे अटी, खेलिया तो रूप से रखी के जीत हार करे मोहिनी। चटकील चितवन चंचला, चकोर सी की चांद पे ही चांदनी उधार करे मोहिनी। चुनरी समेट के जो बाह से झटक दे, तो टुकड़ों से तारन हजार करे मोहिनी। रूप रंग अंग भंग देखे, ऐसे भंग भंग दुनिया भर की दरबार करे मोहिनी। छटा छवि की छप्पर नजर निहार ले, तो जल भी जलाई के अंगार करे मोहिनी। छटा छवि की छत पर नजर छटा छवि की छत पर नजर निहार ले, तो जल भी जलाई के अंगार करे मोहिनी। बात बिन बात के जो बिगड़े, तो मन से छोटी मोटी ऐसी तकरार करे मोहिनी। मगन हो मोहन पे, मोहन को मोहने के, बीसियों तो जतन बेकार करे मोहिनी। जाने ना निराली नैनो माल मत वाल की, मोहन तो तुझसे ही प्यार करे मोहिनी। बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा, ऐसा ही आगे बढ़ते रहिए तो बहुत अच्छा कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पे हिंदी का कंपटीशन भी होता है बाहर में, आउटसाइड वहाँ पर भी आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। डिपार्टमेंटल कंपटीशन हो रहा है, तो मेरे ख्याल से कभी सम्मेलन में तो जा ही सकता है। थैंक यू। माननीय अपर निदेशक एवं माननीय न्यायाधीशगण, राजीव जी की टीम से मैं 9 पे अपनी कविता स्टार्ट करने जा रहा हूँ। हमारे जीवन में काफ़ी सारी बाधाएं आती है, मुश्किलें आती है, हम गिर जाते हैं, पीछे पड़ जाते हैं, पर उसमें उठ के हम वापस आते हैं और वापस आना पड़ता है। और उस पे रचित एक कविता है अमिताभ बच्चन जी की,
जिसका शीर्षक है वापस आना पड़ता है। तो अब वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। नए सपने जब वक्त की चोटें हर लेती है, नए सपने जब वक्त की चोटें हर लेती है, पग छलनी जब राह की कीले कर देती है, ऐसे में भी गगनभेद हुंकार लगाना पड़ता है, ऐसे में भी गगनभेद हुंकार लगाना पड़ता है। टूटे दिल में उम्मीदों को हिम्मत से भरना पड़ता है, वापस आना पड़ता है, फिर वापस आना पड़ता है। कहाँ बंधी जंजीरों में हम जैसे लोगों की हस्ती, कहाँ बंधी जंजीरों में हम जैसे लोगों की हस्ती, ध्वंस हुआ विध्वंस हुआ भंवरों में कहाँ फंसी कश्ती। विपदा में मन के बल का हथियार चलाना पड़ता है, विपदा में मन के बल का हथियार चलाना पड़ता है, अपने हिस्से का सूरज भी खुद खींच कर लाना पड़ता है, वापस आना पड़ता है, फिर वापस आना पड़ता है। पत्थरों की बंदिश से भी क्या बहती नदियाँ रुकती है, पत्थरों की बंदिश से भी क्या बहती नदियाँ रुकती है, हालातों की धमकी के क्या अपनी नजरें झुकती है। समय से ही हर पन्ने पर अपना समय लिखवाना पड़ता है, समय से ही हर पन्ने पर अपना समय लिखवाना पड़ता है। जिसमें मसाल सा जज्बा हो वो दीप जलाना पड़ता है, वापस आना पड़ता है, फिर वापस आना पड़ता है, वापस आना पड़ता है, फिर वापस आना पड़ता है। थैंक यू सो मच। हे आंखें, हे आँख जो श्याम का दर्शन किया करे, हे शीश जो प्रभु चरण में वंदन किया करे। बेकार वो मुख है जो व्यर्थ बातों में, मुख है वो जो हरि का नाम सुमिरन किया करे। हीरे मोती से नहीं शोभा है हाथ की, हीरे मोती से नहीं शोभा है हाथ की, हे हाथ जो भगवान का पूजन किया करे। मर के भी अमर नाम है उस जीव का जग में, मर के भी अमर नाम है उस जीव का जग में, प्रभु प्रेम में बलिदान जो जीवन का किया करे। शिला की लगन मीरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। शिला की लगन मीरा हो गई मगन, वो तो गली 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 हरि गुण गाने लगी। महलों में पली बन के जोगन चली, मीरा रानी दीवानी कहाने लगी। शिला की लगन मीरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। शिला की लगन कोई रोके नहीं, कोई टोके नहीं, मेरा गोविंद गोपाल गाने लगी। बैठी संतों के संग रंगी मोहन के रंग, बैठी संतों के संग रंगीलो मोहन के रंग, मेरा प्रेमी प्रीतम को मनाने लगी। वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। शिला की लगन मीरा हो गई मगन, ने विष दिया मानो अमृत पिया, राणा ने विष दिया मानो अमृत पिया, मीरा सागर में सरिता समाने लगी। दुख लाखों सहे मुख से गोविंद कहे, मेरा गोविंद गोपाल गाने लगी। वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। शिला की लगन मीरा हो गई मगन। थैंक यू। निदेशक और निर्णायकगण, आप सभी को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, अपना उद्देश्य है हिंदी को जन जन तक पहुंचाना, इसलिए हम ये कविता का आयोजन किए हैं।
दोस्तों, मैं एक कविता गा रहा हूँ। एक कविता में नदी किनारे एक प्रेमी खड़ा है और प्रेयसी की राह देख रहा है। नदी किनारे कोहरे में खोजता हूँ मैं तुम्हें, तुम कहाँ हो। नदी किनारे कोहरे में खोजता हूँ मैं तुम्हें, तुम कहाँ हो। यह दोपहर का कोहरा कोलतार की सड़क और नदी का किनारा, तुम्हारी तलब में आवारा फिरता अकेला मैं। एक चिड़िया फुर से उड़ गई अभी मेरे पास से, क्या वह भी कोई साथी खोज रही है जैसे मैं तुम्हें। वह उड़ सकती है और मैं इंतजार। नदी में अभी एक मछली कूदी है छपाक से, और कुछ मछलियाँ ऊपर तैर गई है। कोहरे में यह मछलियाँ भी खेल रही है। आओ चली आओ, प्रेमी प्रेमिका से बोल रहा है। आओ चली आओ, मैं ही नहीं कोहरा भी तुम्हें घूरा रहा है। आओ चली आओ, मैं ही नहीं कोहरा भी तुम्हें घूरा रहा है। दूर दूर तक कोई नहीं। वो बोल रहा है कि भाई दूर दूर तक कोई नहीं, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वो आगे और उसको मनाने की कोशिश कर रहा है। जेब में मेरे एक अमरूद है, तुम नमक लेकर आना। जेब में मेरे एक अमरूद है, तुम नमक लेकर आना। हम दोनों काट काट कर खाएंगे, फिर इन मछलियों की तरह हम भी खेलेंगे। इस कोहरे में किलोल करते हुए छपाक से तुम कूदना। इस कोहरे में किलोल करते हुए छपाक से तुम भी कूदना। जैसे अभी अभी यह मछली कूदी है, मेरी गोद में आकर गिरना। जैसे यह मछली गिरी है जल में। हम फिर ओस में भीगेंगे तुम्हारी प्यार की नर्म ओस में। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। पहला अक्षर नौ से है, तो मैं शुरू करना चाहता हूँ। मुट्ठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं। मुट्ठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं। दिल में है अरमान यही, कुछ कर जाएं। सूरज सा तेज नहीं मुझ में, दीपक सा जलता देखोगे। सूरज सा तेज नहीं मुझ में, दीपक सा जलता देखोगे। मैं अपनी हद रोशन करने से तुम मुझको कब तक रोकोगे। मैं उस माटी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है। बंजर माटी से मैं पलकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है। मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे। मिटने वाला मैं नाम नहीं, तुम मुझको कब तक तोड़ोगे। इस जग में जितने जुल्म नहीं उतने सहने की ताकत है। तानों में भी शोर में रहकर सच कहने की आदत है। मैं सागर से भी गहरा हूँ, तुम कितने कंकड़ फेंकोगे। चुन चुन कर आगे बढ़ूंगा मैं, तुम मुझको कब तक रोकोगे। झुक झुक कर सीधा खड़ा हुआ, अब फिर झुकने का शौक नहीं। झुक कर फिर जो खड़ा हुआ, अब फिर झुकने का शौक नहीं। अपने ही हाथों रचा स्वयं, मुझे मिटने का खौफ नहीं। तुम हालातों की भट्टी में जब भी मुझको झोंकोगे। तब कर सोना बनूंगा मैं, तुम मुझको कब तक रोकोगे। ये कविता सर, ये जगजीत सिंह की एक नज़्म है जो हमें बचपन में लौटा के ले जाएगी। मोहल्ले की सबसे निशानी पुरानी, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी। मोहल्ले की सबसे निशानी पुरानी, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी।
वो नानी की बातों में परियों का डेरा, वो चेहरे की झुर्रियों में सदियों का फेरा, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई। वो छोटी सी रातें, वो लंबी कहानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। कड़ी धूप में अपने घर से निकलना, वो चिड़िया, वो बुलबुल, वो तितली पकड़ना, वो गुड़िया की शादी में लड़ना झगड़ना, वो झूलों से गिरना, वो गिर कर संभलना, वो पीतल के छल्लों के प्यारे से तोहफे, वो टूटी हुई चूड़ियों की निशानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। कभी रेत पे ऊंची टीलों पे जाना, घरों दे बनाना, बना के मिटाना, वो मासूम चाहत की तस्वीर अपनी, वो ख्वाबों खिलौनों की जागीर अपनी। न दुनिया का गम था न रिश्तों का बंधन, न दुनिया का गम था न रिश्तों का बंधन। बड़ी खूबसूरत थी वो जिंदगानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, जिन भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन हमारा। वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। नई और एक कहानी दुनिया हम दोनों में ढूंढेगी, नई और एक कहानी दुनिया हम दोनों में ढूंढेगी। हम इस जीवन में भी अपना प्यार सफल ना कर पाए, हम इस जीवन में भी अपना प्यार सफल ना कर पाए। आंसू अपने सपनों का जब शीश महल ना हो पाए, आंसू अपने सपनों का जब शीश महल ना हो पाए। एक दूजे की खातिर दोनों फिर पागल ना हो पाए, हम इस जीवन में भी अपना प्यार सफल ना कर पाए। तुम इतने प्यारे थे, तुमसे पूरी दुनिया सरल हुई। तुम इतने प्यारे थे, तुमसे पूरी दुनिया सरल हुई। हम इतने मुश्किल थे जो तुम से भी हल ना हो पाए। किस्मत ने हम दोनों को हर युग में ही मिलवाया है,
किस्मत में हम दोनों को हर युग में ही मिलवाया है। हम अपना मिलना लेकिन हर बार सफल ना कर पाए। धूप तुम्हारे रूप की कैसे दो आँखों में भर पाते। धूप तुम्हारे रूप की कैसे दो आँखों में भर पाते। कैसे अंबर के प्रश्नों का धरती पर उत्तर पाते। हम तो शापित प्रेमी, हमको ना कोई अधिकार, मगर जादूगर भी इस दुनिया को तुम जैसी ना कर पाते। तुम्हें अमरता स्वर्ग की थी और हमें धरा पर मरना था। तुम्हें अमरता स्वर्ग की थी और हमें धरा पर मरना था। यूं फिर सपनों का अपने संसार सफल ना कर पाए। यूं फिर अपनों का सपनों संसार सफल ना कर पाए। थैंक यू। यह नहीं कि मैं भागता हूँ, मैं सेतु हूँ। जो है और जो होगा दोनों को मिलाता हूँ। मैं हूँ, मैं यहाँ हूँ, पर सेतु हूँ इसलिए दूर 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 मैं वहाँ हूँ। यह जो मिट्टी गोड़ता है, कोदई खाता है और गेहूँ खिलाता है, उसकी मैं साधना हूँ। यह जो मिट्टी फोड़ता है, मड़िया में रहता है और महलों को बनाता है, उसी की मैं आस्था हूँ। यह जो कज्जल पुता खानों में उतरता है, पर चमाचम विमानों को आकाश में उड़ाता है। यह जो नंगे बदन दम साथ पानी में उतरता है और बाजार के लिए पानीदार मोती निकाल लाता है। यह जो कलम घिसता है, चाकरी करता है, पर सरकार को चलाता है, उसकी मैं व्यथा हूँ। यह जो कचरा ढोता है, यह जल्दी लिए फिरता है और बेगराज घुरे पर सोता है। यह जो गधे हाँकता है, यह तो तंदूर जानता है। यह जो मनियार सजाते हैं, यह जो कस्बे पर चूड़ियों की पोटली लिए गली गली झांकती है। यह जो दूसरों का उतारन खींचती है, यह जो रद्दी बटोरता है, यह जो पापड़ बेलता है, बीड़ी लपेटता है, वर्क कटुता है, दोकड़ी फूंकता है, कलई लगाता है, रेडी लगाता है, चौक लिपता है, बासन मांजता है, ईंटें उछालता है, रुई धुनता है, गारा सानता है, खटिया बुनता है, मशक से सड़क खींचता है, रिक्शा में अपना प्रतिरूप लादे खींचता है। जो भी जहाँ भी पिसता है, पर हारता नहीं न मरता है। पीड़ित समृत मानव, अविजित दुर्जय मानव, कम कर श्रम कर शिल्पी सृष्टा, उसकी मैं कथा हूँ। दूर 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 मैं वहाँ हूँ। यह नहीं कि मैं भागता हूँ, मैं सेतु हूँ। जो है और जो होगा दोनों को मिलाता हूँ, पर सेतु हूँ इसीलिए दूर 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 मैं वहाँ हूँ। किंतु मैं वहाँ हूँ तो ऐसा नहीं कि मैं यहाँ नहीं हूँ। मैं दूर हूँ, जो है और जो होगा उसके बीच सेतु हूँ। तो ऐसा नहीं कि जो है उसे मैंने स्वीकार कर लिया है। मैं आस्था हूँ तो मैं निरंतर उठते रहने की शक्ति हूँ। मैं बहता हूँ तो मैं मुक्ति का श्वास हूँ। मैं गाता हूँ तो मानव का अलिखित इतिहास हूँ। मैं साधना हूँ, मैं प्रयत्न में कभी शिथिल न होने का निश्चय हूँ। मैं संघर्ष हूँ जिसे विश्राम नहीं। जो है मैं उसे बदलता हूँ। जो मेरा कर्म है उसमें मुझे संशय का नाम नहीं। वह मेरा अपनी सांस सा पहचाना है, लेकिन घृणा घृणा से मुझे काम नहीं, क्योंकि मैंने डर नहीं जाना है। मैं अभय हूँ, मैं भक्ति हूँ, मैं जय हूँ। दूर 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 मैं सेतु हूँ।
किंतु शून्य से शून्य तक का सतरंगी सेतु नहीं, वह सेतु जो मानव से मानव का हाथ मिलने से बनता है, जो हृदय से हृदय को, श्रम की श्रीखा से श्रम की श्रीखा को, कल्पना के पंख से कल्पना के पंख को, विवेक की किरण से विवेक की किरण को, अनुभव के स्तंभ से अनुभव के स्तंभ को मिलाता है, जो मानव को एक करता है, समूह का अनुभव जिसकी मेहराबें है, और जल जीवन के अजस्र प्रवाहमयी नदी जिसके नीचे से बहती है, मुड़ती, बल खाती, नए मार्ग मोड़ती, नए कगारे तोड़ती, चिरम परिवर्तनशीलता सागर की ओर जाती जाती जाती, मैं वहाँ हूँ दूर दूर दूर। धन्यवाद। माननीय अपर निदेशक जी, सभी न्यायगण महोदय और सभी उपस्थित प्रतिभागीगण, मैं आपके सामने एक शायरी से शुरुआत करूँगा। रे लश्कर अब तू ही बता, रे लश्कर अब तू ही बता। ये जो पंक्तियाँ मैंने लिखी थी, ये पंक्तियाँ जब हमारे देश के जो वीर जवान हैं और वो जब उनके काफिलों पर हमले होते हैं और लश्कर उसकी जिम्मेदारियाँ लेता है, उनको चेतावनी देने के लिए पंक्तियाँ लिखी थी। और मैं हाँ, रे लश्कर, रे लश्कर तू ही बता, रा से शुरू है, रे लश्कर तू ही बता कब तक, रे लश्कर अब तू ही बता कब इस हरकत को छोड़ेगा, कब तक अपने पापों को इस धरती पर जोड़ेगा, एक कतरा भी ना पाएगा तू अपना इस धरती पर, एक कतरा भी ना पाएगा तू अपना इस धरती पर, भारत माता का सपूत तेरे घर में तुझको फोड़ेगा, तेरे घर में तुझको फोड़ेगा, तेरे घर में तुझको फोड़ेगा। इसके आगे जो हमारे शहीद होते हैं, जो लोग, जो जवान हमारे शहीद होते हैं, उनके लिए कुमार विश्वास जी ने कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं, मैं उन्हें गुनगुनाना चाहूँगा, तो मुझे इजाज़त दीजिए। दौलत ना अता करना मौला, शोहरत ना अता करना मौला, बस इतना अता करना चाहे, जन्नत ना अता करना मौला, दौलत ना अता करना मौला, शोहरत ना अता करना मौला, बस इतना अता करना चाहे, जन्नत ना अता करना मौला। क्या समय वतन की लो पर जब, समय वतन की लो पर जब कुर्बान पतंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। इसके आगे जो हमारे बीएसएफ के जवान हैं, जो माइनस जब टेम्परेचर होता है उस समय भी हमारी सीमा की रखवाली करते हैं, उनके लिए कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं उन्होंने, उसको पढ़ेंगे। बस एक सदा ही उठे सदा बर्फीली मस्त हवाओं में, बस एक दुआ ही उठे सदा जलते तपते सहराओं में, बस एक सदा ही सुने सदा बर्फीली मस्त हवाओं में, बस एक दुआ ही उठे सदा जलते तपते सहराओं में, जीते जी इसका मान रखें मर कर मर्यादा याद रहे, हम रहें कभी ना रहें मगर इसकी सज धज आबाद रहे। और आगे क्या हो, जातियों में होना भेद कोई, जातियों में होना भेद कोई, इंसान नंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। आगे कुछ पंक्तियाँ और बढ़ाई हैं कि हम लोग क्या करें क्या ना करें, लेकिन जो चीज़ हमें ध्यान में होनी चाहिए उसके बारे में लिखा है, तो आगे पढ़ते हैं। गीता का ज्ञान सुने न सुने, इस धरती का यश गान सुने, हम शब्द कीर्तन सुन न सके, भारत माँ का जय गान सुने। गीता का ज्ञान सुने न सुने, इस धरती का यश गान सुने, हम शब्द कीर्तन सुन न सके, भारत माँ का जय गान सुने। परवरदिगार मैं तेरे द्वार, परवरदिगार मैं तेरे द्वार पर ले पुकार ये कहता हूँ,
मन में जन मन में इस मन में उस मन में जन मन में उच्छल देश प्रेम का जलधि तरंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, होठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। धन्यवाद। यहाँ उपस्थित श्री अपर निदेशक श्री सर्व निर्णायक गण और साथी गणों को मेरा नमस्कार। हे विरहिणी, मैं उन सभी बेटियों को जो खुद को कमजोर समझती है और दुर्बल समझती है, उनके लिए कुछ पंक्तियाँ पेश करना चाहती हूँ। हे विरहिणी, व्यर्थ के आलाप गाना छोड़ दे, वेदना के फिर वही संताप गाना छोड़ दे, और कंठ में धर चेतना के स्वर जगा जा, तू अलख वरदान का है रागिनी, अभिशाप गाना छोड़ दे। और क्यों तू वह शक्ति का स्वर है जिसमें सृष्टि रचने की ताकत है, तू परशुराम की बीजन्नी जगपालक भी की पालक है, तू रास रचैया जगत खवैया कृष्ण कन्हैया की माता, तू खप्पर वाली का खप्पर जो कभी नहीं है भर पाता, तो साहस शौर्य समर्पण को तू जीवन का आधार बना, अरे धर रूप रणचंडी का तू शस्त्रों को श्रृंगार बना, तू शस्त्रों को श्रृंगार बना। और जब पुरुष कभी भी कमजोर होते हैं, उन्हें ये बताया जाता है तुम चूड़ियाँ पहन लो। अरे चूड़ियाँ क्या कमजोरी का प्रतीक है? ये भाषा से मुझे बहुत दिक्कत है। चूड़ियाँ क्या है मैं आपको बताना चाहती हूँ। कलियों से कोमल हाथों का आधार दिखाई देती है, कलियों से कोमल हाथों का आधार दिखाई देती है, तलवारों के बीच नाचती धार दिखाई देती है, रणचंडी का रण भेदी वार दिखाई देती है, जगजननी इस जीवन का सब सार दिखाई देती है, अगणित उन अंगारों का आधार दिखाई देती है, धर्म ध्वजा को हाथ लिए प्रतिकार दिखाई देती है, चट्टानी चिंगारी और अंगार दिखाई देती है, और तुमको चाहे निर्बल का श्रृंगार दिखाई देती हो, लेकिन मुझको ये चूड़ी हथियार दिखाई देती है। और भारतवर्ष में क्या किया है इन चूड़ियों ने, मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। वीरता को वर्ते इस भारत की भव्यता को, करुणा की कलमें सिखा गई है चूड़ियाँ, पौरुष की परपाटी तलवारें पढ़ा गई तो गरिमा की गोष्ठियां लिखा गई है चूड़ियां, दृढ़ता का वरदान वीरों ने टिकाया तो धीरता को धैर्य से टिका गई है चूड़ियां, और जलकर जब जौहर की ज्वाला अपनाई तो खिलजियों को औकात दिखा गई है चूड़ियां। सभी नारियां, जो भी लड़कियों पे हम आए दिन अखबारों में भी देखते रहते हैं कि अत्याचार होता है, बलात्कार होता है, ये होता है, कब तक हम दूसरों पे निर्भर रहेंगे? हम नारियों को ही आगे बढ़ना है, हमें सक्षम बनना है। उसके लिए मैं ये पंक्तियां पेश करना चाहूंगी। दुर्योधन है, दुशासन है, पद पर अवरोध खड़े, कुछ कुटिल काल के अनुयायी है, शकुनी से शैतान बड़े, कलियों से कोमल मूरत को कर देंगे पल में तार तार, मन के सारे श्रृंगारों को कर देंगे क्षण में क्षार क्षार। रणचंडी का तू रूप धर, कर राक्षस पर कर तू प्रहार, खंचन चूड़ी के मध्य उठे तलवारों के अद्भुत प्रहार, अरे पानी तक न मान सके जो तुम पर आंख उठाएंगे, तब तुम खुद अपना चीर बचा लो, श्री कृष्ण नहीं आ पाएंगे, श्री कृष्ण नहीं आ पाएंगे। धन्यवाद। गुरु जी से हर कदम आगे विद्यार्थी,
गुरुजी से हर कदम आगे विद्यार्थी, धन्य विद्यार्थी उतारो इनकी आरती। गुरुजी आते होले से हो साइकिल पे सवार, गुरुजी आते होले से हो साइकिल पे सवार, देख स्टूडेंट बाइक पे इनको आता फर्राटे मार। एक वक्त टीचर के सामने स्टूडेंट का भागता था भूत। एक वक्त टीचर के सामने स्टूडेंट का भागता था भूत। आज टीचर करे मजाल तो स्टूडेंट बन जाए यमदूत। टीचर आए नहाकर, कहे नहाकर आने को। टीचर आए नहाकर, कहे नहाकर आने को। स्टूडेंट कहे टीचर से डीओ परफ्यूम लगाने को। मास्टर जी निकाले किताब से बड़े ही ज्ञान के अक्षर। मास्टर जी निकाले किताब से बड़े ही ज्ञान के अक्षर। छात्र खोले लैपटॉप, कहे गुरुजी बनो आप साक्षर। समझाते समझाते मैडम पसीना पसीना चेहरा पील पीला। समझाते समझाते मैडम पसीना पसीना चेहरा पील पीला। और स्टूडेंट मैडम को देख हो रहा रंग रंगीला। आज का स्टूडेंट चल रहा टीचर से बिल्कुल विपरीत चाल। आज का स्टूडेंट चल रहा टीचर से बिल्कुल विपरीत चाल। क्यों ना चले, आखिर ज्ञान का नहीं फैशन का है सवाल। बैठ जाता हूँ मिट्टी पे अक्सर, बैठ जाता हूँ मिट्टी पे अक्सर, क्योंकि मुझे अपनी औकात अच्छी लगती है। गुरुजी से हर कदम आगे विद्यार्थी, धन्य विद्यार्थी उतारो इनकी आरती। थैंक यू। तेरे खुशबू से बसे खत में जलाता कैसे। तेरे खुशबू में बसे खत ये जलाता कैसे। प्यार में डूबे हुए खत मैं जलाता कैसे। तेरे हाथों के लिखे खत मैं जलाता कैसे। तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे। जिनको दुनिया की निगाहों से छुपाए रखा, जिनको दुनिया की निगाहों से छुपा के रखा, जिनको एक उम्र कलेजे से लगा के रखा, दिन जिनको जिन्हें ईमान बनाए रखा। तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे। तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे। जिनका हर लफ्ज़ मुझे याद था पानी की तरह, जिनका हर लफ्ज़ मुझे याद था पानी की तरह। याद ये मुझको जो पैगाम जुबानी की तरह। मुझको प्यारे थे वो अनमोल निशानी की तरह। तेरे खुशबू से बरे खत मैं जलाता कैसे। तूने दुनिया की निगाहों से जो बचकर लिखे, तूने दुनिया की निगाहों से बचकर लिखे। साल हा साल मेरे नाम बराबर लिखे। साल हा साल मेरे नाम बराबर लिखे। कभी दिन में तो कभी रात को उठ कर लिखे। तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे। प्यार में डूबे हुए खत मैं जलाता कैसे। तेरे खत आज मैं गंगा में बहाया हूँ। तेरे खत आज मैं
गंगा में बहा आया हूँ, आग बहते हुए पानी में लगा आया हूँ, आग बहते हुए पानी में लगा आया हूँ। तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे, मैं जलाता कैसे, मैं जलाता कैसे। नमस्कार। आज मैं आपके सामने जो कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ वह कविता है जो हाल ही में हमारे देश भारत ने चंद्रयान मिशन में जो सफलता प्राप्त करी है उस पर। चंद्रयान मिशन में सफलता प्राप्त करके हमारे देश ने हमें जो गौरव का अनुभूति दी है उसको मैं एक कविता के रूप में आप सबके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ कि सफलता मिली है चंद्रयान को, सफलता मिली है चंद्रयान को, चमका भाग्य सितारा, गौरव के पल आए फिर से हिंदुस्तान हमारा, जय जय हिंदुस्तान हमारा। चंद्रयान की सफलता में जो हमारे इसरो के वैज्ञानिकों ने बहुत मेहनत की है, काफ़ी धीरज और साहस के साथ उन्होंने ये कार्य किया है, उसके लिए मैं कविता आगे बढ़ाते हुए कहना चाहती हूँ कि धीरज साहस और समर्पण का तब सफल हुआ है, धीरज साहस और समर्पण का तब सफल हुआ है, लक्ष्य साध कर चंद्रयान ने पूरा चांद छुआ है, लक्ष्य साध कर चंद्रयान ने पूरा चांद छुआ है। आज चांद को छूकर हमने ये संदेश दिया है, आज चांद को छूकर हमने ये संदेश दिया है, सच्चे श्रम ने सही समय पर सदावशेष दिया है, सच्चे श्रम ने सही समय पर सदावशेष दिया है। चंद्रयान की सफलता के लिए इसरो के वैज्ञानिकों को बार बार मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ और कहना चाहती हूँ कि हाँ, इसरो ने चांद तलक ये चंद्रयान पहुँचाया, हाँ, इसरो ने चांद तलक ये चंद्रयान पहुँचाया, किसी और ने केवल सोचा हमने करके दिखाया, किसी और ने केवल सोचा हमने करके दिखाया। और मुझे बड़ी खुशी है और अब हम सभी ये जानते हैं कि हमारा जो देश है वो विविधताओं का देश है और यहाँ पर सभी धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। और चंद्रयान मिशन की सफलता के लिए जहाँ एक और पूजा पाठ हो रही थी तो वहीं दूसरी ओर नमाज अदा की जा रही थी। इस बात की मुझे बेहद खुशी है और मैं बार बार धन्यवाद देना चाहती हूँ उन सभी को और लाइनें आप तक पहुँचाना चाहती हूँ कि दुआ नमाजे मन्नत चाहत, दुआ नमाजे मन्नत चाहत, वंदन अर्चन पूजा, सजा भक्ति के इन रूपों से देश नहीं है दूजा। चांद के सीने पर हमने ये गौरव गान लिखा है, चांद के सीने पर हमने ये गौरव गान लिखा है, नए दौर का आगे बढ़ता हिंदुस्तान लिखा है, नए दौर का आगे बढ़ता हिंदुस्तान लिखा है। चंद्रयान मिशन की सफलता के लिए जो है पूरे विश्व ने यह मान लिया है कि भारत जो है वो किसी से कम नहीं है। जहाँ तक पहुँचने की सभी देश जो है बरसों से प्रयास कर रहे थे, वहीं चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचकर भारत जो है विश्व का पहला देश बन चुका है। तो आगे मैं प्रस्तुत करना चाहूँगी कि अमेरिका जहाँ अटका वो भारत ने करके दिखाया, अमेरिका जहाँ अटका वो भारत ने करके दिखाया, रास रूस को आया नहीं तो लूना पीछे लगाया, रास रूस को आया नहीं तो लूना पीछे लगाया, चाइना ने, हाँ चाइना ने ये चुपचाप सहा तो बोल गया जापान, भारत का झंडा गाड़ दिया के बोल उठा वो यान, जय जय